एक मिनट। गाड़ी गई है। ये कॉइल होती है इसकी, ये इसके पॉइंट होते हैं। अब इसमें पॉइंट में कार्बन आया हुआ है। अब इसको डीजल लगाएंगे तो ये साफ होगा। पॉइंट इसका नरम है तो इसको हम तड़ दे देंगे। अब ये टाइट हो गया। एक दफा फिर बजा के आप एडजस्टर से इसकी वॉइस को एडजस्ट करेंगे। जैसे आप इसकी वॉइस को जैसे आप रखना चाहें तो इसको एडजस्ट करने का तरीका यही है।